हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू श्रीराम मोबाइल। आज मैं आपको एक ऑनलाइन साइट के बारे में बताता हूँ जिसमें मैंने एक डिस्प्ले कनेक्टर बाय किया हुआ है। एक्चुअली ये डिस्प्ले कनेक्टर मार्केट में अवेलेबल ही नहीं था कहीं पे, इसलिए मैंने इसको ऑनलाइन बुलाया है। तो इस साइट के कई सारे नेगेटिव रिव्यूज़ हैं। तो मैंने ये साइट से तो पहली बार कुछ ऑर्डर किया है, बट मेरा प्रोडक्ट अच्छा है और मार्केट रेट के हिसाब से ही आया है। तो मैंने सैमसंग A21s का डिस्प्ले कनेक्टर बुलाया हुआ है। तो देखिए, ये मैंने इसकी अनबॉक्सिंग की है और ये पैकिंग भी कुछ ठीक ठाक ही थी, यानी कुछ ऐसी ख़राब नहीं थी। और ये मुझे 268 रुपीज़ का विद डिलीवरी मिला हुआ है। और डिस्प्ले कनेक्टर नया ही है और अच्छी क्वालिटी का है, और मेन चीज़ उसी का है प्रॉपर। तो देखो, अब ये डिस्प्ले कनेक्टर है और चलो अभी हम इसको मदरबोर्ड पे लगाते हैं। maxbee.com से वो कनेक्टर मैंने बुलाया हुआ है ऑनलाइन में। और ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये एक रियल वीडियो है और ये मेरा रियल एक्सपीरियंस है। तो देखिए, ये वो कनेक्टर है और ये वो मदरबोर्ड है। तो हमें इसको लगाने के लिए इसको मैंने मेरे हॉट गन की हीट को रखा है 320 और एयर रखी है 0। और पहले हम इसको इसके पोजीशन पे बराबर सेट कर लेंगे और उसके बाद हम इसको फ्लक्स लगा के हीट करेंगे ताकि ये पूरा प्रॉपर इस पर लग जाए। तो देखिए, अभी आप प्रोसेस इसमें कनेक्टर आप ये प्रोसेस देख सकते हो। कनेक्टर 80% कैसे बर्न नहीं हुआ, कैसे पिघला नहीं है। तो चाहो तो आप ये प्रोसीजर आप भी अप्लाई कर सकते हो।
फ्रेंड्स इसका आउटपुट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाता हूँ, क्योंकि इस फ़ोन का मैंने CPU और eMMC भी रिवॉल्व किया हुआ है, तो उसके बाद मैं कनेक्टर का आपको रिज़ल्ट दिखाता हूँ।